हाय फ्रेंड्स, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारे गांव में कितने छोटे छोटे और प्यारे प्यारे और क्यूट क्यूट से कुत्तू हैं। ये देखिए कैसे खेल रहे हैं। ये देखिए एक मेरे पैर के पास सूंघ रहा है और ये है 3, कुल मिला के है 4। देख सकते हैं कितने मासूम से लग रहे हैं। देखिए ये वाला तो कुछ ज़्यादा ही, ये दोनों तो सेम ही लग रहे हैं, ब्रदर। धन्यवाद।